أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم في فضيلة أمير المؤمنين عليه السلام فضل علي بن أبي طالب عليهما السلام على هذه الأمة كفضل ليلة القدر على سائر الليالي صلوات محمد وآل محمد سيرتي امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے اللہم صلی علی محمد و آل محمد کے عنوان سے ہماری مجالس کا سلسلہ جاری ہے اور کل ہم نے مجلس کو اس منزل پر پہنچایا تھا کہ جس انداز میں پروردگار عالم نے اپنے رسول کو قرآن مجید میں مختلف مقامات پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ملایا ہے کفار مکہ کو فرعون کے ساتھ امت محمدیہ کو بنو اسرائیل کے ساتھ بالکل اسی انداز میں پیغمبر اسلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اپنے وصی امیر المومنین کو جناب ہارون علیہ السلام کے ساتھ ملایا ہے اس بات کو کل آپ کی خدمت میں بیان کیا اس سے پہلے کہ ہم اس موضوع کے حوالے سے مزید معروضات کو آپ صاحبان علم و عمل کی خدمت میں بیان کریں آج روایات کے مطابق ائمہ اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات کے مطابق اگر آج کی رات کو دیکھا جائے تو آج کی رات کی بہت زیادہ اہمیت ہے اور کس انداز میں سب سے پہلے باقاعدہ ایک واقعہ آپ صاحبان علم و عمل کی خدمت میں بیان کروں گا کہ پیغمبر اسلام کی نظر میں خود شب قدر کی کیا اہمیت ہے یعنی اگر اس بات کو تسلیم کیا جائے کہ اگر آج کی رات شب قدر ہے تو ختمی مرتبت کی نظر میں شب قدر کا کیا مقام ہے کیونکہ ہمارے پاس مختلف روایتیں ہیں ٹھیک ہے وہ الگ بات ہے کہ سب سے زیادہ جو روایتیں وہ شب 23 کے اعتبار سے کہ شب 23 جاگو شب 23 اعمال کرو شب 23 اعمال قرآن انجام دو شب 23 دعائے جوشن کبیر پڑھو شب 23 صلوات پڑھو شب 23 سورہ قدر پڑھو شب 23 دعائے سلامتی امام زمانہ پڑھو یہ ہے
شب تیئیس کی یا لیلۃ القدر کی پیغمبر اسلام کی نظر میں کیا اہمیت ہے؟ راوی کہتا ہے کہ ایک دن اللہ کے رسول اپنے اصحاب کے درمیان میں بنو اسرائیل کا ایک واقعہ بیان کر رہے تھے۔ اب دیکھیں یہاں پر بھی امت محمدیہ کو ملایا ہے بنو اسرائیل کے ساتھ۔ کہنے لگے کہ اے میرے اصحاب، کیا تمہیں اس بات کے بارے میں علم ہے کہ بنو اسرائیل میں نوجوانوں کا یہ عالم ہوتا تھا کہ وہ مسلسل 1000 مہینے تک اپنے کندھے پر اسلحہ ڈال کر راہ خدا میں نکل جاتے تھے، جہاد کرتے تھے خدا کے دین کی خاطر مسلسل 1000 مہینے تک۔ تو ابن عباس کہتے کہ جیسے ہی پیغمبر اسلام نے ہمارے سامنے اس واقعے کو بیان کیا تو ہمارے دل میں بھی ایک اشتیاق پیدا ہوا، ایک شوق پیدا ہوا۔ اور وہ کیا؟ ہم کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، اگر یہی وجہ ہے، دیکھیں اگر کسی مومن کے اعتبار سے یہ کہا جائے کہ فلاں مومن نے 40 سال امام باڑے کی خدمت انجام دی ہے تو ایک نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ایک عمومی نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ان کی عمر اس وقت 55 سال کم سے کم بھی ہوگی، جس میں سے انہوں نے 40 سال امام باڑے کے لیے وقف کر دی ہے۔ ایسا ہوتا ہے نا، اسی انداز میں ہوتا ہے۔ جب پیغمبر اسلام نے نوجوان کا قصہ سنایا کہ نوجوان 1000 مہینے تک راہ خدا میں جہاد کرتے رہتا تھا، تو ابن عباس کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ نوجوان کی عمر اس وقت 83 سال ہوگی، جبکہ 83 سال میں وہ نوجوان ہے، تو کون سی وہ حد ہوگی کہ جس میں وہ بڑھاپے پر پہنچا اور اس کے بعد اس نے اپنے پروردگار عالم سے ملاقات کی؟ یعنی کم سے کم بھی 125 سال، 150 سال، 125 سال، 200 سال۔ یعنی اگر ایک، جسے ہم کہتے ہیں نا کہ ایک اوسط، ایک ایوریج نکالا جائے تو یہی نکلے گا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یا رسول اللہ، ہم تو ثواب سے محروم رہ گئے۔ یعنی اگر میں سمجھانے کے لیے مثال کو بیان کروں تو ابن عباس یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہماری عمر دیکھا جائے تو 60 سال ہے، 70 سال ہے، اس میں سے ہم اگر 40 سال بھی نکال دیتے ہیں جہاد کے، باقی اس کے بعد ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچتا۔ عبادتیں بچتی ہیں، عبادتوں کے بعد پروردگار عالم کی طرف سے فرشتہ آ جاتا ہے، ہم لبیک کہتے ہیں، اس دنیا سے رخصت ہو جاتے۔ تو وہ کہاں 1000 مہینوں کا ثواب، اور کہاں یہ ہماری مختصر سی زندگی۔ تو اس وقت پیغمبر اسلام ارشاد فرمانے لگے کہ اے میرے اصحاب، گھبراؤ نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے میری امت کے لیے ایک تحفہ دیا ہے۔ اصحاب کہنے لگے یا رسول اللہ، وہ کیا تحفہ ہے؟ اللہ کے رسول فرمانے لگے وہ تحفہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت کے اوپر لیلۃ القدر کی صورت میں ایک نعمت نازل کی ہے کہ اگر میری امت لیلۃ القدر میں 1 رات عبادت کو انجام دے گی تو 1000 مہینے کے برابر نہیں بلکہ 1000 مہینے سے افضل اس کا ثواب مانا جائے گا۔ ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر، آل محمد۔ دیکھیے یہ لیلۃ القدر کی فضیلت، 1000 مہینے سے افضل لیلۃ القدر کی رات۔ پیغمبر اسلام کی خدمت میں ایک صحابی آیا، اس نے کہا کہ یا رسول اللہ، میں اپنے اہل و عیال کے ساتھ مدینہ سے دور رہتا ہوں، رمضان المبارک کی راتیں چل رہی ہیں، اور یا رسول اللہ، میں چاہتا ہوں کہ 1 رات رمضان کی ایسی گزاروں کہ باقاعدہ مسجد النبوی میں میں اور میرے اہل و عیال ٹھہرے، عبادت خداوندی انجام دیں۔ تو اے اللہ کے حبیب، آپ حکم کیجئے کہ ہم کون سی رات رکیں، روزانہ آنا تو میرے لیے ناممکن ہے، دور ہے میرا گھر۔ تو اس وقت پیغمبر اسلام ارشاد فرمانے لگے کہ تم شب 23 کی رات مسجد النبوی میں گزارو۔ شب 23 کی رات مسجد النبوی میں گزارو، یہ شب 23 کی باقاعدہ فضیلت ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ پیغمبر اسلام کی زندگی کا یہ معمول تھا، جب رمضان کا مہینہ داخل ہوتا تھا نا، اللہ کے رسول تمام راتوں کو جاگ کر گزارتے تھے، باقاعدہ جاگتے تھے۔ ویسے پورے مہینے بھی اللہ کے رسول کی عادت یہی تھی کہ رات کا اکثر حصہ عبادت خداوندی میں گزرتا تھا۔
लेकिन रमज़ान में पैगंबर इस्लाम का मामूल ये था कि मुकम्मल रात इबादत खुदावंदी के लिए, और उसमें भी जब शब 23 आती थी तो अल्लाह के रसूल ख़ास अहतमाम करते थे शब 23 में अलैहिस्सलाम। पैगंबर इस्लाम के बाद मौलाए कायनात का भी यही तरीका रहा। अब फ़र्क नहीं पड़ता कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम मदीना में हो, कूफा में हो या किसी और शहर में हो, रमज़ान का महीना दाखिल होता था, मौलाए कायनात भी उसी अंदाज़ में अहतमाम करते थे जिस तरीके से उन्होंने अपने भाई पैगंबर इस्लाम को देखा था। क्यों? क्योंकि मौलाए कायनात में हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की शबाहत थी, ठीक है, और हज़रत हारून ने हज़रत मूसा को देखा था, और हज़रत मूसा लैलतुल क़दर में अहतमाम किया करते थे उस ज़माने में जब हज़रत मूसा बनी इसराइल के दरमियान ज़िंदगी गुजार रहे थे। ये है, बनी इसराइल में भी अल्लाह ताला ने लैलतुल क़दर को रखा था, लेकिन सवाब के एतबार से रिवायतें खामोश हैं, ठीक है। और किस अंदाज़ में पैगंबर बयान फरमाते हैं कि एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से मुनाजात की कि बारे ला मैं चाहता हूँ कि आपकी मगफ़िरत हासिल हो जाए, ठीक है। अब देखिए, जब नबी या इमाम मगफ़िरत के एतबार से दुआ करते हैं, इस्तिग़फ़ार करते हैं, तो हमारे उलमा ने इसके मुख्तलिफ़ जवाबात दिए हैं। गुनाह तो नबी और इमाम करते नहीं हैं, ये तो हमारा अकीदा है, ठीक है। शिया उलमा ने इस पर किताबें भी लिखी है, शेख मुफीद ने लिखी है, काजमैन में इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम के हरम में दफन है, शेख मुफीद रहिमहुल्ला, उन्होंने किताब लिखी है, शेख तूसी ने किताब लिखी है, मौलाए कायनात के आप हरम से निकले दो कदम के फासले पर शेख तूसी का मकबरा है, उन्होंने किताब लिखी है। नबी और इमाम शियों का अकीदा है, गुनाह नहीं करते, गुनाह करना तो दूर की बात, गुनाह के बारे में सोचते भी नहीं हैं। ये अल्लाह ताला की तरफ से नबी और इमाम को एक मनसब इनायत हुआ है। तो उस वक्त जब नबी मगफ़रत की दुआ करते हैं या आइमा मगफ़रत की दुआ करते हैं, तो असल में वो दुआ अपनी उम्मत के लिए होती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बारे ला चाहता हूँ कि माफ़ फरमा दे, तो उस वक्त अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ मूसा लैलतुल क़दर में इस्तिग़फ़ार करो, माफ़ कर दूँगा। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, मोहम्मद वाले मोहम्मद, लैलतुल क़दर में इस्तिग़फ़ार करो, माफ़ कर दूँगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि बारेलाह चाहता हूँ कि आतिश जहन्नम से बच जाऊँ। अल्लाह ताला फरमाने लगे कि ऐ मूसा चाहते हो आतिश जहन्नम तुम्हें नुकसान नहीं पहुँचाए, लैलतुल क़दर में सदक़ा दो, आतिश जहन्नम तुम्हारे करीब भी नहीं आएगी। ऐ अल्लाह चाहता हूँ कि जन्नत की नेमतें मुझे मिल जाए। अल्लाह ताला फरमाने लगे, मूसा चाहते हो कि क़यामत के मैदान में जन्नत की नेमतों से फ़ायदा उठाओ, जन्नत में दाखिल होने के बाद जन्नत की नेमतों से फ़ायदा उठाओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, जी परवरदिगार आलम मेरी यही ख्वाहिश है। अल्लाह ताला फरमाने लगे कि लैलतुल क़दर में लोगों के ऊपर एहसान करो। ये है, हर जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के सवाल में अल्लाह ताला ने लैलतुल क़दर को याद किया। तो इसका मतलब ये कि बनी इसराइल में भी लैलतुल क़दर थी, लेकिन सवाब के एतबार से फिर वही बात अर्ज़ करूँ कि रिवायतें खामोश है, क्योंकि पैगंबर इस्लाम फरमाते हैं कि जो सवाब अल्लाह ताला ने लैलतुल क़दर में मेरी उम्मत को इनायत किया है, ये ऐसा सवाब है जो मेरी उम्मत से पहले किसी उम्मत के नामाए आमाल में नहीं लिखा गया। ये है ख़ास सवाब पैगंबर इस्लाम के लिए, पैगंबर और उनके औसिया के अहतमाम में, एहतराम में परवरदिगार आलम ने उम्मत मुहम्मदिया के लिए रखा है। ये लैलतुल क़दर की ख़ास फजीलत, अमीरुल मोमिनीन के बाद अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के साहबजादों का भी यही तरीक़ेकार था। रमज़ान का महीना जाग कर गुजारते थे, लैलतुल क़दर में ख़ास अहतमाम। यहाँ तक कि छठे इमाम के पास एक रावी आया, छठे इमाम से कहने लगा कि मौला आप फरमाते हैं कि 21वीं या 23वीं इन दोनों में से कोई एक लैलतुल क़दर है, ठीक है। अच्छा, वैसे तो देखा जाए तो शब 19 से लेकर शब 29 तक इन 10 रातों के बारे में जिसको हम कहते हैं कि रिवायात में बयान हुआ है कि लैलतुल क़दर है, लेकिन फिर इमाम मासूम ने बयान फरमाया कि ये जो दो रातें ना 21 और 23, इसमें ख़ास अहतमाम करो, ठीक है। रावी आया मौला के पास और कहने लगा कि यबना रसूलिल्लाह मुअय्यन कर दीजिए ना,
कि आया 21 की रात लैलतुल कदर है या 23 की रात लैलतुल कदर है, मुअय्यन कर दीजिए। तो मौला इरशाद फरमाने लगे कि तुम्हारा क्या जा रहा है कि अगर तुम इन दोनों रातों में आमाले खुदावंदी को अंजाम दोगे, क्या जा रहा है तुम्हारा, क्या नुकसान हो रहा है तुम्हारा। इमाम ने मुअय्यन नहीं किया, लेकिन दूसरी तरफ इमाम अलैहिस्सलाम की सीरत मिलती है। रावी कहता है कि रमज़ान का महीना था, छठे इमाम बहुत बीमार थे और इतने बीमार थे कि बाकायदा बिस्तर से उठने की हिम्मत भी छठे इमाम में नहीं थी। लेकिन जैसे ही शब 23वीं रमज़ान आई, छठे इमाम का खादिम उनके पास आया, मौला फरमाने लगे कि आज रमज़ान की कौन सी रात है। कहने लगा कि यबना रसूलिल्लाह शब 23 है। मौला फरमाने लगे कि मुझे मस्जिद नबवी में पहुंचा दो, आज की रात मैं मस्जिद नबवी में गुजारूंगा, जाग के गुजारूंगा, आमाल करूंगा, खुदा को याद करूंगा। खादिम कहता है कि मौला आपकी तबीयत अभी ठीक नहीं है, बीमारी अभी आपकी सेहतमंदी में बदली नहीं है। कहा नहीं, मुझे सहारा देकर ले जाओ, लेकिन लेके जाओ, मैं मस्जिद नबवी में अपने जद की मस्जिद में जाऊँगा। ये छठे इमाम का ख़ास अहतमाम जो पैगंबर से उन्होंने बाकायदा औसिया के ज़रिए से सीखा था। और देखिए ये पैगंबर इस्लाम के हकीकी औसिया, मौलाए कायनात से लेके ज़माने के इमाम तक, जिन्होंने हर एक कदम पर पैगंबर के तरीके को, पैगंबर की सुन्नत को, पैगंबर के अखलाक को, पैगंबर की सीरत को, पैगंबर की सुन्नत को ज़िंदा किया है। और इसी वजह से हम कहते हैं कि ये पैगंबर के जानशीन है, उसी अंदाज में जिस तरीके से जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को जनाब मूसा की शहादत के बाद, वफात के बाद अल्लाह ताला ने 12 औसिया दिए थे और इन्होंने मूसा के तरीके को ज़िंदा रखा हुआ था। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो ये लैलतुल कदर की फजीलत। अब आइए जिस आयत की मैंने तिलावत की सरनामा कलाम में, कि जिसमें परवरदिगार आलम इरशाद फरमाते हैं कि अम तुरीदुना अन तसअलु रसूलकुम कमा सुइला मूसा मिन कबल, क्या तुम ये चाहते हो कि तुम अपने रसूल से उसी अंदाज में सवाल करो जिस तरीके से तुमसे पहले फिरौन और फिरौन के चाहने वाले मूसा अलैहिस्सलाम से सवालात किया करते थे। वमई तबद्दल कुफरा बिल ईमान, जो कोई भी कुफर की तिजारत करेगा ईमान के ज़रिए से, यानी क्या मतलब, ईमान को बेच देगा, कुफर को ख़रीद लेगा। और तारीख़ इस्लाम में तो ऐसे बहुत से वाक़यात भरे हुए हैं कि किस सहाबी रसूल ने, सहाबी अमीरुल मोमिनीन ने, इमाम हसन के सहाबी ने ईमान को हाथ से जाने दिया, कुफर को ले लिया, जिसकी बुनियाद पर दुनिया में भी जहन्नमी करार पाया, आखिरत में भी जहन्नमी करार पाएगा। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। फ़क़ल्ला सवाब सबील, तो अल्लाह ताला ने उनको अजाब की बशारत इस अंदाज में दी कि वो तो खुली हुई गुमराही में हैं, जिसने ईमान को छोड़कर कुफर को ख़रीद लिया। ये आयत का तर्जुमा। अच्छा, इस आयत के एतबार से मुफस्सिरीन बयान करते हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब बनी इसराइल को लेकर फिरौन के अजाब से बचाते हुए, फिरौन दरियाए नील में गर्क हो गया, उसके अजाब से बचाते हुए जब बनी इसराइल को लेकर दूसरी ज़मीन पर आए दरियाए नील के उस पार, तो उस वक्त बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से तकाज़ा किया था। और वो क्या तकाज़ा था? वो तकाज़ा ये था कि उन्होंने देखा कि साहिल के उस पार पहुँचे, अभी उनके जो पाँव थे वो भी अभी सूखे नहीं थे, दरियाए नील के पानी से खुश्क थे। उन्होंने देखा कि कुछ लोग बुतों की पूजा कर रहे हैं, परस्तिश कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि ऐ मूसा, हमारे लिए भी इनकी तरीके का खुदा बना दीजिए ताकि हम इबादत करें। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि अल्लाह ताला ने फिरौन और फिरौनियों को जिस अंदाज में गर्क किया है, क्या वो भूल गए? अभी तुम देख रहे हो कि फिरौन और फिरौनियों की जो लाशें हैं वो दरियाए नील पर तैर रही हैं, और खसूसियत के साथ फिरौन की लाश को अल्लाह ताला ने दरियाए नील को हुक्म दिया है कि वो साहिल पर फेंक दे ताकि फिरौन की लाश को हम आने वालों के लिए इबरत बना दें। भूल गए, तौबा की।
क्योंकि परवरदिगार आलम ये बात मंजूर नहीं करता कि उसके साथ किसी और को शरीक करार दिया जाए, अब वो कोई भी हो। ठीक है, पैगंबर इस्लाम के दौर में मक्के वालों ने भी अल्लाह के रसूल से यही मुतालबा किया, और किस अंदाज में, कहने लगे कि ए मोहम्मद, आप कहते हैं नबी हैं, अच्छा मौलाए कायनात पैगंबर इस्लाम के साथ साथ रहते हैं, ये मौलाए कायनात का ख़ास इम्तियाज़ है। बचपन से ही बाकायदा मौर्रखीन ने लिखा है कि जिस तरीके से हज़रत हारून हज़रत मूसा के साथ रहते थे, मौलाए कायनात पैगंबर के साथ रहते थे। ठीक है, मौलाए कायनात पैगंबर के बराबर में, इतने में मक्का के कुछ काफिर आए और कहने लगे कि ए मोहम्मद, तुम ये दावा करते हो कि नबूवत तुम्हारे घर पर नाजिल हुई है, तुमने रिसालत का ताज पहन लिया है, अपने आप को रसूल कहते हो, अल्लाह का फरिश्तादा कहते हो, तो ज़रा हमारी एक ख्वाहिश तो पूरी करो। पैगंबर फरमाने लगे, क्या? कहने लगे कि ए मोहम्मद, हम चाहते हैं कि जिस तरीके से बनू इसराइल ने मूसा से सवाल किया था कि हमारे लिए एक मुजस्मा बना दे, उस मुजस्मे को हम खुदा का दर्जा देंगे और उसके आगे झुकेंगे, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, हम भी आपसे बस यही सवाल कर रहे हैं। पैगंबर फरमाने लगे, कैसी बातें कर रहे हो, अल्लाह ताला इस काबिल थोड़ी है, अल्लाह ताला की ये अहमियत थोड़ी है कि उसको हम मुजस्मे में बंद करके कहें कि ये खुदा है, अगर मुजस्मा है तो वो खुदा नहीं है। ये है करी मोहम्मद, आप पूरा करके दिखाइए। पैगंबर फरमाने लगे, ये दावा हो ही नहीं सकता, इसको मैं मुकम्मल कर ही नहीं सकता कि तुम लोगों को एक मुजस्मा बना के दे दूँ और कहूँ कि इसकी पूजा करो, इसकी परस्तिश करो, फिर अल्लाह के मुझे भेजने का फ़ायदा क्या हुआ। ये है, ये पहला सवाल। दूसरा सवाल जो बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से किया था, किस वक्त, ये भी वही फिरौन के गर्क होने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तौरात लेकर आ गए। कल आपकी खिदमत में बयान किया था रमज़ान की कौन सी तारीख को तौरात नाजिल हुई थी, तौरात लेकर आ गए, बड़े हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खुश थे रास्ते में, लेकिन जैसे ही आए उन्होंने अपनी कौम को देखा कि सामरी के बहकाने पर उन्होंने एक बाकायदा बछड़े की पूजा करना शुरू कर दी है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत बुरा लगा, अल्लाह ताला ने हुक्म नाजिल किया और उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस हुक्म को राइज किया। वो तमाम तफसील आप साहिबान ईमान के जहनों में है अल्हम्दुलिल्लाह, बस एक नतीजे तक पहुँचना चाह रहा हूँ। वाक़ियात हो गए, बनी इसराइल ने तौबा की, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि देखो ये किताब तौरात है, ये हिदायत है, नूर है, फ़ुरक़ान है, इसमें जन्नत भी है, इसमें जहन्नम से डराने की बातें भी हैं। मूसा ज़मानत लेता है कि अगर तौरात पर अमल करोगे और मेरे वसी हारून की पैरवी करोगे तो मूसा जन्नत में तुम्हें दाखिल करेगा, मूसा जन्नत में दाखिल करेगा, क्योंकि हज़रत हारून अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा की ज़िंदगी में उनके वसी थे। कहा कि अच्छा, कहने लगे कि मूसा एक शर्त है हमारी भी, बनो इसराइल कह रहे हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कबीले के लोग कह रहे हैं, मूसा एक शर्त है हमारी। कहा क्या? कहा हम चाहते हैं कि आपके खुदा को बाकायदा देखें अपनी इन आँखों से, ऐसा भी नहीं है कि बीच में कोई पर्दा हो और उसके बाद हम कहें कि ठीक है हमने आपके खुदा को देख लिया, नहीं ऐसा नहीं, बाकायदा। ठीक है, नरअल्लाह जहरतन, खुदा के आपके खुदा को बाकायदा देखें, आँखों से देखें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ये नहीं हो सकता, अल्लाह ताला कोई देखने वाली चीज़ थोड़ी है, वो तो इन्नल्लाह अला कुल्ली शयइन कदीर की मंजिल पर है। कहा नहीं मूसा, फिर हम तौरात पर अमल नहीं करेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए, बनी इसराइल की इस ख्वाहिश को अल्लाह ताला के सामने बयान किया, अल्लाह ताला फरमाने लगे कि मूसा 70 अफराद का इंतखाब करके कोहे तूर पर मेरे पास लेकर आ जाओ, 70,000 एक रिवायत की बुनियाद पे, और दूसरी रिवायत की बुनियाद पे जो बनू इसराइल की तादाद थी ना वो 7 लाख थी, 7 लाख, यानी उस दौर के मुताबिक बाकायदा मौर्रखीन ने लिखा कि दुनिया की एक बहुत बड़ी हिजरत हुई थी कि जो मिस्र से शुरू हुई थी फिरौन के मजालिम से आज़ादी की खातिर दरियाए नील को अबूर करते हुए दरियाए नील के उस साहिल पर, यानी कोई एक छोटा सा कबीला नहीं था, 5-10 अफराद पर मुश्तमिल नहीं था, एक बहुत बड़ी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक बहुत बड़ा कबीला था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इंतखाब किया, 70,000 में से 7,000, 7,000 में से 700, 700 में से 70,
अच्छा वो 70 भी ऐसे कि जो बनी इसराइल में इल्मी एतबार से एक काबिलियत और एक दर्जा रखते थे, इन 70 अफराद को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मुंतखब किया, कहा चलो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर वही अपना तरीके का जो पैगंबर इस्लाम की ज़िंदगी में भी हमें नज़र आता है, और वो क्या कि जब अल्लाह के रसूल किसी गज़बे में जाते हैं तो मौलाए कायनात को छोड़ के जाते ताकि उम्मत को शैतान बहका ना दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में भी यही, 70 अफराद को जब लेकर चले ना तो हारून को कौम के दरमियान में छोड़ के गए ताकि ऐसा ना हो कि बनू इसराइल को शैतान बहका दे और बनू इसराइल जन्नत से निकल के जहन्नम के गढ़े में चले जाएं, बुत और शिर्क और बुतपरस्ती के ज़रिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गए कोहे तूर पे पहुँचे, कहने लगे कि बारे लहा मैं इनको लेकर आ गया हूँ, ये मेरे साथ 70 अफराद हैं। कहा ठीक है मूसा आप थोड़ा सा आगे आइए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चंद कदम आ गया है, 70 अफराद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पीछे हैं। अब बाकायदा रावी कहता है, मौर्रखीन बयान करते हैं कि एक ऐसी झलक, रोशनी भी नहीं ठीक है, एक ऐसी झलक बाकायदा आई कि मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिर गए और वो जो 70 अफराद थे वो उसी वक्त जलकर खाकस्तर हो गए। तो यहाँ से एक नतीजा ये निकला, मूसा नबी थे इस वजह से सिर्फ झलक को देखकर बेहोश हुए, और ये जो 70 अफराद थे ये सहाबी थे, नबी और सहाबी के दरमियान फ़र्क होता है। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, सहाबी के दरमियान फ़र्क होता है। कुछ देर के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने मकाम से उठे, कहने लगे कि बारे अल्लाह मैं अगर अकेला तनो तनहा जाऊँगा तो बनी इसराइल मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाएंगे कि मूसा आपने कोहे तूर पर सबको कत्ल करवा दिया, आपने मलाइका को बुलवाया था सबको कत्ल करवा दिया, मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से इल्तिमास की कि इनको दोबारा ज़िंदा कर दे। 70 अफराद दोबारा हज़रत मूसा की दुआ के वसीले से उठे। देखिए ये नबी की दुआ की तासीर है, ये नबी की दुआ का असर है। उठे, कहने लगे मूसा अलैहिस्सलाम आप हमें माफ़ कर दीजिए कि आइंदा अगर हम ऐसा कोई दावा आपके हुजूर में और आपके परवरदिगार की बारगाह में पेश करें। ठीक है, पैगंबर इस्लाम से भी यही सवाल, मौलाए कायनात पैगंबर के बराबर में तशरीफ़ फरमाएं, कहा हम चाहते हैं कि आपके खुदा को इन्हीं आँखों से देखें। ठीक है, पैगंबर कहने लगे नहीं हो सकता, क्या नहीं चाहते हैं। कहा ठीक है, अगर चाहते हो तो इतना याद रखना कि जिस तरीके से मूसा के दौर में बनी इसराइल के 70 अफराद कोहे तूर पर गए थे, मूसा नबी उनके साथ थे, उसके बावजूद नहीं बच पाए थे, जल गए थे, खाकस्तर हो गए थे, तुम लोग भी नहीं बच पाओगे। जब पैगंबर इस्लाम की इस बात को सुना ना खामोश हो गए, चले गए। तो ये पैगंबर इस्लाम और मौलाए कायनात के दौर का वाकया। और थोड़ा सा आगे बढ़िए, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मोजज़ात दिए थे। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम जब चाहे मोजज़ा दिखा सकते हैं, अल्लाह ताला ने उनको ये कुदरत और ये सलाहियत दी है। क्यों? नबी के भाई हैं, नबी हैं, रसूल हैं, वसी हैं, खलीफ़ा हैं, ये हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का मर्तबा है। ठीक है, मौलाए कायनात भी ये, अगरचे कि नबी और रसूल नहीं है, पैगंबर इस्लाम ने हदीस मंजिलत में सरात के साथ फरमा दिया कि मेरे बाद नबूवत का सिलसिला जारी नहीं रहेगा, मैं खातमुन नबीयून, अलबत्ता औसिया का सिलसिला जारी रहेगा, और ए अली तुम मेरे वसी हो। ठीक है, तुम मेरे वसी हो। मौलाए कायनात के हाथ में भी मोजज़ात दिए, किस अंदाज में? हज़रत हारून अलैहिस्सलाम अपनी ज़िंदगी में मुर्दों को ज़िंदा किया करते थे, बहुत बड़ा मोजज़ा उस दौर में देखा जाए बनी इसराइल के दरमियान में मुर्दों को ज़िंदा करने के एतबार से बहुत बड़ा मोजज़ा था। यानी वो कौम की जो जिसकी सोच अभी तक जादूगरी में मुकैद है, कैद हुई भी है, उन्होंने सिर्फ़ जादूगरों के जादुओं को देखा है, अगर उनके सामने किसी इंसान को, वो इंसान के जो मुर्दा है कब्र में चले गए, उसे दोबारा ज़िंदा कर दिया जाए तो वो कौम बहुत बड़ा एक मोजज़ा समझती थी उस नबी के हाथ पर। मौलाए कायनात को भी अल्लाह ताला ने मोजज़े दिए, किस अंदाज में? बस ये मोजज़ा बयान करूं और मंजिल मसाइब पर। पैगंबर इस्लाम की ज़िंदगी का एक मामूल था,
और वो क्या मामूल था, पैगंबर मस्जिद नबवी में मदीना आने के बाद जब मस्जिद नबवी की तामीर वगैरह हो गई, मुकम्मल हो गई, तो पैगंबर ने मस्जिद में एक मिंबर नस्ब करवाया मेहराब के बिल्कुल बराबर में। पैगंबर नमाज़ पढ़ाते थे, नमाज़ पढ़ाने के बाद मिंबर पर आते थे, जलवा अफरोज़ होते थे और अपने असहाब को वाज़ो नसीहत करते थे। ठीक है, देखो शैतान के बहकावे में नहीं आना। शैतान ने हमारे और तुम्हारे बाबा आदम अलैहिस्सलाम को नहीं बख्शा। ठीक है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में लाए गए, जन्नत में रहते थे, शैतान के बहकावे में नहीं आना। पैगंबर इसी अंदाज़ में वाज़ो नसीहत करते थे। अच्छा, उसके बाद क्या होता था, जब वाज़ो नसीहत मुकम्मल हो जाती थी तो अल्लाह के रसूल मिंबर से उतर के एक जगह पर बैठ जाते थे। ये पैगंबर की ज़िंदगी का एक मामूल था। लेकिन एक दिन अल्लाह के रसूल मिंबर से तो उतरे, मिंबर से उतरने के बाद मिंबर के बराबर में नहीं बैठे बल्कि मस्जिद नबवी के कोने में जाकर बैठ गए। ठीक है, अच्छा पैगंबर बैठे तो मौलाए कायनात हज़रत सलमान मोहम्मदी, जनाब अबू ज़र, जनाब मक़दाद, जनाब अम्मार और दूसरे असहाब भी पैगंबर के साथ बैठ गए उसी जगह पे, उस कोने पे मस्जिद नबवी के। इतने में कुछ लोग मस्जिद में दाखिल हुए। अच्छा, उनका जो, देखिए कभी कभार ऐसा होता है ना कि अगर हमारे शहर में खुसूसन हमारे इमाम बारगाह में कोई दूसरे मुल्क से कुछ मोमिनीन आते हैं तो हम फौरन उनके चेहरे को देखकर पहचान जाते हैं कि इनका ताल्लुक कराची से नहीं लगता, ऐसा होता है ना। पैगंबर की भी मजलिस में जब ये लोग दाखिल हुए ना, कुछ नौजवान आए तो असहाब ने फौरन पहचान लिया कि ये मक्का और मदीना के लोग नहीं लगते। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ, ये आए, इनके हाथ में कुछ पेपर थे, कुछ सहीफे थे, नोट्स थे और कहने लगे कि आप में से मोहम्मद मुस्तफ़ा कौन है। सहाबियों ने कहा कि ये जो मजलिस के बिल्कुल दरमियान में बैठे हुए हैं ये हमारे आखिरी नबी पैगंबर इस्लाम हैं। कहा अच्छा, पैगंबर के करीब में और कहने लगे कि ए मोहम्मद, हमने सहीफ़ों में पढ़ा है और उससे पहले हम आपकी खिदमत में अपना तारुफ भी बयान कर देते हैं, इंट्रोडक्शन भी रखते हैं कि हम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बकिया अफराद में से है। उनका दावा ये था, यानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जब तूफ़ान वगैरह आ गया, उनके बेटों से जो ज़ुर्रियत का सिलसिला शुरू हुआ ना, दुनिया में फैलना शुरू हुआ, तो उनकी ज़ुर्रियत में हमारा बाकायदा हमारा ताल्लुक है। और ए मोहम्मद, हमने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में इस बात को पढ़ा है कि आखिरी ज़माने में एक नबी मक्का में पैदा होगा, मक्का में रिसालत का अलम बुलंद करेगा, मक्का से हिजरत करके यसरब नामी शहर में आ जाएगा और हम अपने वतन से आए और हमें वहाँ पर लोगों ने इस बात की खबर दी है कि मदीना में जिस आखिरी रसूल के बारे में आपके सहीफ़ों में लिखा है वो मदीना में आ चुका है। और ए मोहम्मद, साथ में हमने सहीफ़ों में ये भी पढ़ा है कि आपके बाद 12 औसिया होंगे, 12वें वसी की शहादत के बाद क़यामत आएगी, ये भी हमने पढ़ा है। तो ए मोहम्मद, हम ये चाहते हैं कि देखें, हम जनाब साम इब्ने नूह की कुछ खसूसियात ऐसी है जो हमने सहीफ़े में पढ़ी हैं, हम चाहते हैं कि आपका वसी साम बिन नूह को ज़िंदा करे, तो हम आप पर भी ईमान लेकर आएंगे, आपके वसी की इमामत का भी कलमा पढ़ेंगे और आपके परवरदिगार की वहदानियत की भी शहादत देंगे अगर ये काम आपका वसी कर दे। अब देखिए, पैगंबर इस्लाम मौलाए कायनात का तारुफ करवाना है, अगरचे कि ज़िंदगी में बार बार पैगंबर मौलाए कायनात का तारुफ करवाते हैं लेकिन अब ये एक मुनफरिद अंदाज है। कहने लगे अच्छा, अल्लाह के रसूल मौलाए कायनात की तरफ मुतवज्जो, अली आप अपने मकाम से उठिए और साम बिन नूह को ज़िंदा कीजिए। ठीक है, पैगंबर अपने मौलाए कायनात अपने मकाम से उठे, मौलाए कायनात उठे, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि जो कोई भी चाहता है अलैहिस्सलाम के अली के मोजज़े को देखे कि अली किस अंदाज में साम बिन नूह को ज़िंदा करते, वो अली के पीछे पीछे चलना शुरू हो जाए। ठीक है, मौलाए कायनात चले। अच्छा, मौला का एक तरीके कार था, वो क्या, जब मौलाए कायनात उठते थे ना तो मौला के दोष पर जो अबा होती थी ना, मौला उस अबा के साथ उठते थे। ठीक है, मौलाए कायनात अबा के साथ उठे। अच्छा, चूँकि मस्जिद नबवी के गोशे में बैठे हुए थे ना, मौलाए कायनात उस गोशे से उठते हुए मस्जिद नबवी के मिंबर की तरफ आए। ठीक है, अब ये
पैगंबर के बाद पैगंबर के औसिया का एक ख़ास तरीका था कि जब मुर्दों को ज़िंदा करना होता था तो पहले दो रकत खुदा की बारगाह में नमाज पढ़ते थे, एक सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद मोहम्मदिन व आले मोहम्मद। मौलाए कायनात ने दो रकत नमाज पढ़ी और उसके बाद कहने लगे कि बार इलाहा, जिस अंदाज़ में मूसा के वसी हारून ने दुआ की थी इसी अंदाज़ में मोहम्मद का वसी अली दुआ करता है कि अली के वसीले से साम बिन नूह को ज़िंदा कर दीजिए। रावी कहता है कि मौलाए कायनात की अभी दुआ मुकम्मल भी नहीं हुई थी कि मिंबर के जो पास की ज़मीन थी ना वो शिकाफ्ता होना शुरू हुई, फटना शुरू हुई। एक नौजवान उठा दामन को झाड़ते हुए, सही है, दामन को झाड़ते हुए वो उठा कब्र से, उसने एक मर्तबा अपने सामने तमाम लोगों को देखा, कौम नूह के अफराद भी है, पैगंबर के असहाब भी है, मौलाए कायनात भी है। उसने तमाम लोगों को देखते हुए जैसे ही उसकी नज़र मौलाए कायनात पे पड़ी ना तो साम बिन नूह कहने लगे, अस्सलामु अलैका या अमीरल मोमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद, ऐ मोमिनों के अमीर मेरे ऊपर आपका सलाम हो। ये मौलाए कायनात की फजीलत। और अजब नहीं कि उस वक्त साम बिन नूह ने कौम नूह के बकिया अफराद से और असहाब पैगंबर से फरमाया होगा कि अगर तुम ये चाहते हो कि ये जानो कि मेरे बाबा नूह की कश्ती किन हस्तियों के वसीले से तूफ़ान से निकलकर साहिल निजात पर पहुंची, तो वो हस्ती अली थे और अली के भाई मोहम्मद थे। ये मौलाए कायनात का ख़ास मोजज़ा दिखा दिया। कौम नूह के अफराद कहने लगे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलु व अशहदु अन्नका वसीउ रसूलिल्लाह, हम गवाही देते कि अल्लाह एक है, उसके अलावा कोई शरीक नहीं, हम गवाही देते कि ए मोहम्मद आप अल्लाह के रसूल हैं, और हम गवाही देते हैं कि अली अल्लाह के वली हैं। ये मौलाए कायनात का ख़ास मौजज़ा। और मौलाए कायनात फ़ख्र करते थे उसी अंदाज में। देखिए फ़ख्र किस पे, परवरदिगार आलम की नेमत पर, ठीक है, बिल्कुल इसी अंदाज में जिस तरीके से अब्बास फ़ख्र करते थे कि मौलाए कायनात ने मुझे ज़ैनब का मुहाफिज बनाया है, फ़ख्र करते थे अब्बास कि मेरे भाइयों में से मेरे बाबा अली ने मुझे ज़ैनब का मुहाफिज बनाया है। अब्बास के शानों के बारे में एक रिवायत बयान करूं। मोहम्मद इब्राहिम किलबासी नजफ़ की एक बहुत इल्मी शख्सियत गुजरी है, उन्होंने मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का सबूत देते हुए एक किताब लिखी खसाइस अब्बासिया के नाम से। उस किताब का उर्दू में भी तर्जुमा हो चुका है, बड़ी बेहतरीन किताब। उसमें मोहम्मद इब्राहिम किलबासी कहते हैं कि अब्बास के शानों की हम क्या फजीलत बयान करें कि अब्बास के शानों को पांच मासूमीन ने बोसा दिया है, अमीरुल मोमिनीन ने और हसन मुजतबा ने अब्बास की ज़िंदगी में अब्बास के शानों को बोसा दिया है, ज़ैनुल आबिदीन और मोहम्मद बाकर ने वाक़े करबला के बाद जब मौला अब्बास के शानों को देखा कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बाकायदा मौला अब्बास के शानें लेकर खैमे में आए थे, मौला अब्बास की वसीयत थी कि मेरे जिस्म को नहीं ले जाइएगा क्योंकि मैं सकीना से शर्मिंदा हूँ। शाने लेकर आए थे मौला। चौथे और पांचवें इमाम ने मौला अब्बास की ज़िंदगी के बाद, शहादत के बाद चचा अब्बास के शानों के बोसे लिए हैं। और एक इमाम ऐसे हैं कि जिन्होंने ज़िंदगी में भी बोसे लिए, शहादत के बाद भी बोसे लिए, और वो कौन, हुसैन इब्ने अली। ज़िंदगी में लिए। हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है कि जब अब्बास की शहादत हो गई ना, हुसैन खैमे की तरफ आ रहे थे लेकिन मैंने देखा कि एक मर्तबा हुसैन ज़मीन करबला की तरफ झुके, उन्होंने कुछ उठाया,
कुछ और कदम आगे बढ़े, फिर ज़मीन करबला की तरफ झुके, कुछ उठाया। मैंने गौर से देखा तो उनके हाथ पर उनके भाई अब्बास के दो कटे हुए बाजू थे। मैं कहूँगा अल्लामा ज़ीशान हैदर जवादी एक अजीब जुमला लिखते हैं कि अहले हरम को अब्बास के ऊपर इतना एतमाद था, और सिर्फ अहले हरम को नहीं हुसैन इब्ने अली को, कि अल्लामा ज़ीशान हैदर जवादी बयान करते कि जब हुसैन पुश्ते मुर्तजद से ज़मीन करबला की तरफ आए ना, तो अपने किसी सहाबी को याद नहीं किया, मुसलसल कहते थे हाय मेरा भाई अब्बास, हाय मेरा भाई अब्बास। अरे जब अहले हरम के खैमों में आग लगी ना, ज़ैनब उम्मे कुलसूम की सजाई थी, हाय मेरा भाई अब्बास। रावी कहता है कि जब मैं ज़ैनब उम्मे कुलसूम के सर से अपने नेजे की अनी से चादर को खींच रहा था ना, ज़ैनब उम्मे कुलसूम मुसलसल कहती थी हाय मेरा अब्बास कहाँ गया, हाय मेरा अब्बास कहाँ गया। लल्ली सगीला के बारे में हबीब इब्ने मुस्लिम कहता है अरे जब नन्ही सगीला को दबाने लगे, अरे गोशवारे चीने दामन में आग लगी, सगीला कहने लगी चचा अब्बास आके सगीला की मदद कीजिए, ज़ैनुल आबिदीन के नीचे से बिस्तर को खींच। अरे एक बार दबा कहने लगे चचा अब्बास आप होते ज़ैनुल आबिदीन पे ये मुसीबत ना आती। الا ولعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا ايام قليلين قلبون بار الہ ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمام، بار الہ اس رات جس کے بارے میں امکان یہ ہے کہ آج کی رات ہی شب قدر کی رات ہو، اس رات میں ہمیں بہترین انداز میں خلوص نیت کے ساتھ عبادت کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ بہر الہٰ آج کی رات کے حوالے سے ملتا ہے کہ ایک مومن اپنے مرحومین کو یاد کرے، آج کی رات کے وسیلے سے ہمارے مرحومین کے اوپر اپنی رحمتیں نازل فرما۔ بہر الہٰ باقاعدہ واقعات میں ملتا ہے کہ شب جمعہ تمام مومنین کی ارواح چاہے مغرب میں ہو، مشرق میں ہو، شمال میں ہو، جنوب میں ہو، اللہ تعالیٰ مومنین کی ارواح کو اجازت دیتا ہے کہ جاؤ نجف جاؤ اور علی کی زیارت کرو۔ ہمارے مومنین کی ارواح کو بھی یہ مقام عنایت فرما۔ بہر الہٰ شب قدر کے وسیلے سے ہمیں اپنے بچوں کی بہترین انداز میں تعلیم اور تربیت کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ ہمیں اور ہمارے بچوں کو امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولایت پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عنایت فرما۔ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہمیں سید کے آوان و انصار میں شمار فرما۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔